गज मैं छोटू बैकमैन खजूली सौरे मेरे पास है बजाज पल्सर 150 सीसी BS6 FI वाली 20 सपोर्ट बाइक। और अब इस बाइक के इंजन से आ रहा है काफ़ी ज़्यादा नॉइज झरझर का, और इंजन का नॉइज आने का प्रॉब्लम है इस बाइक का कस्टमर का भाई लापरवाही क्या कहे कस्टमर कि बाइक अभी ऑलमोस्ट 27,000 किलोमीटर चला हुआ है, और 27,000 किलोमीटर चलने के बाद इस बाइक का जो इंजन है अभी तक रिप्लेस हुआ है। ऑलमोस्ट 3 बार इंजन ऑयल रिप्लेस हुआ है, क्योंकि बजाज के इंजन ऑयल के डब्बी पे लिखा रहता है 10,000। तो भाई 10,000 किलोमीटर ड्राइव करने के लिए इंजन का कैपेसिटी भी वैसा होना चाहिए। और सिटी से आप लोग बिलोंग करते हैं, कम बाइक को ड्राइव करते हैं तो उस टाइम आप 10,000 चला सकते हैं, लेकिन गांव घर में तो भाई कहीं भी बाइक लेकर चल जाते हैं, उस टाइम आप 10,000 चलाइएगा तो इंजन के अंदर इंजन ऑयल रहेगा, या फिर इंजन हिट होने के बाद क्या होता है कि थोड़ा बहुत इंजन ऑयल जो है वो कमता है। इंजन ऑयल का एक स्पेशली लिमिट है, वो है ऑलमोस्ट 3 से 5,000 किलोमीटर, और वो भी हायर इंजन ऑयल यूज करते हैं, बेस्ट क्वालिटी का फुल्ली सिंथेटिक अल्ट्रामेट। उस इंजन ऑयल को आप नॉर्मल 5,000 ड्राइव कर सकते हैं, नहीं तो नॉर्मली आप 2,000 से 2,500 3,000 पे इंजन ऑयल रिप्लेस कर दीजिए। इस बाइक का अभी तक जो इंजन ऑयल रिप्लेस किया कस्टमर बोला है कि फर्स्ट सर्विस में रिप्लेस करवाएं, उसके बाद हमने 10,000 12,000 किलोमीटर पर इंजन ऑयल रिप्लेस किए। बाइक हमारे शॉप आया था इंजन ऑयल रिप्लेस करवाने के, जैसे बाइक से हमने इंजन ऑयल बाहर निकाले तो ऑलमोस्ट बाइक से इंजन ऑयल निकला वो सिर्फ और सिर्फ 200 ml, और 200 ml इंजन ऑयल बाहर निकालने के बाद इस बाइक का तो हमने इंजन ऑयल चेंज कर दिए, नया इंजन ऑयल डाल दिए 1200 ml का। बट इंजन ऑयल नया डालने के बाद भी इंजन का साउंड रिमूव नहीं हुआ। जैसे इंजन ऑयल डाले तो देखें भाई बाइक तो थोड़ा थोड़ा वेट स्मूथ कर रहा है, और बाइक से इंजन ऑयल निकला 200 ml, तो भाई इंजन ऑयल जैक, और इंजन के अंदर से इंजन ऑयल गया कहाँ, धुआं नहीं दे रहा है तो इंजन ऑयल कमेगा कैसे। थोड़ा थोड़ा बाइक वेट स्मूथ कर रहा है। स्पार्क प्लग चेक किया तो प्लग इसका गंदा हो रहा था, इससे भी पता चलेगा कि बाइक थोड़ा थोड़ा वेट स्मूथ कर रहा है, इंजन ऑयल कम रहा है। तब इस बाइक का जो है टाइमिंग चेन हो गया ढीला। जैसे इंजन ऑयल कमेगा तो टाइमिंग चेन 100% ढीला होगा। तो अगर आप लोग के पास बजाज पल्सर बाइक है तो प्रत्येक 3 से 4,000 किलोमीटर पर इंजन ऑयल रिप्लेस कीजिए। 10 से 12,000 के चक्कर में नहीं जाइए, नहीं तो न्यू बाइक का इंजन का बैन बच जाएगा। तो अभी कस्टमर बोला अभी बाइक तो थोड़ा बहुत वेट स्मूथ भी कर रहा है, तो अभी टाइमिंग चेन रिप्लेस नहीं करवाना है। जब बाइक थोड़ा और ज़्यादा धुआं देगा उस टाइम मैं इंजन का ही काम करवाऊंगा, तब जाकर टाइमिंग चेन नया डलवाऊंगा। फिलहाल अभी टाइमिंग चेन डाल देते तो भी ये कुछ दिन में इंजन ऑयल जैसे ही कम था, उसके बाद दोबारा से टाइमिंग चेन में साउंड आ जाता। और अभी देखिए इस बाइक से टाइमिंग चेन से किस तरह झरझर का नॉइज आ रहा है। मैं आपको स्टार्ट करके थोड़ा साउंड सुना रहा हूँ। नॉर्मली देख लिए इंजन से किस तरह से झरझर का नॉइज आ रहा है। अभी चलिए यहाँ देखते हैं, एडजस्ट करके एडजस्ट हो गया तो सही, नहीं एडजस्ट हो रहा है बिल्कुल एक छोटा सा जुगाड़ करना और टाइमिंग चेन का तो साउंड बंद हो जाएगा तत्काल। बट ये ट्रिक का आप फॉलो तब किए जब कस्टमर बोल रहा है कि टाइमिंग चेन अभी रिप्लेस नहीं करवाना है, बजट मेरे पास नहीं है, तो उस टाइम ये जुगाड़ करके आप 10 से 20,000 किलोमीटर बाइक को ड्राइव कर सकते हैं। बट इंजन ऑयल कमरा धुआं दे रहा है, उस टाइम जुगाड़ पाती कुछ नहीं करना है, सीधा इंजन का काम करना है। ये हमारा बाइक का टेंशनर, अब देखिए 10 mm का बोल्ट को हम इसके पीछे से ओपन करते हैं। कुछ इस तरह का आपको एक जुगाड़ लेना है और यहाँ से एडजस्ट करके देखना है कि साउंड बढ़ रहा है या कम रहा है। देखिए एडजस्टिंग पूरा ढीला हो गया है, एडजस्टिंग पूरा ढीला। चलिए एक बार आपको मैं बाइक स्टार्ट करूँ यहाँ पे। तो बाइक प्रेस टाइट करा तो भी साउंड रिमूव नहीं होता का साउंड तो आ रहा है, और एडजस्ट भी यहाँ से नहीं होने वाला है, यानी कि एडजस्टर सही है। कई बार एडजस्टर टूट जाता है तो भी साउंड आता है। अब चलिए यहाँ पे 8 mm का रिंग स्पिनर लेकर एडजस्टर को आपको खोल के निकाल लेना है यहाँ से बाहर। एडजस्टर खोल के बाहर निकालते हैं तो बाइक का इग्निशन ऑफ रखना है और किक को बिल्कुल भी नहीं दबाना, तो टाइमिंग आउट हो जाएगा, फिर आपका लेने का देने पड़ जाएगा, हेड वेड ओपन करना पड़ सकता है, बल्ब अगर टूट गया तो। फिर इसका देखिए एडजस्टर पूरा बाहर है, और इधर देखिए ऑटोमेटिक अंदर। देखिए इसको यहाँ पे थोड़ा हम छोटा कर रहे हैं, थोड़ा ढीला, थोड़ा इसको टाइट किया, छोड़ रहे हैं, ऑटोमेटिक बाहर की तरफ मूव कर रहा है। इससे भी पता लगा ले कि हमारा टेंशनर परफेक्ट सही है, टाइमिंग चेन का एडजस्टर सही है। तो अब इसके अंदर एक जुगाड़ करना है जिससे आपका टाइमिंग चेन का साउंड बंद हो जाएगा। बट ये जुगाड़ तब कीजिए जब कस्टमर बोल रहा है भाई कुछ दिन के लिए चलाना है, नहीं तो ये जुगाड़ नहीं कीजिए, सीधा टाइमिंग चेन आपको नया डालना है। लेना है 13 नंबर नहीं लेना है, 14 नंबर लेना है। इसका थोड़ा हाइट ज़्यादा रहता है, और इसके ऊपर कुछ इस तरह से आपको बेल्ट करवा देना है ताकि इसका हाइट बढ़ जाएगा और टाइमिंग चेन आपका टाइट हो जाएगा। चलिए अभी कुछ इस तरह से हम यहाँ पे करते हैं बेल्ट।
इसको करना आपको पानी में डाल देना, नहीं तो इसका स्प्रिंग जो है ख़राब हो जाएगा। देखिए यहाँ पे एक बोल्ट हम वेल्डिंग करवा लिए तो इसका हाइट जो है थोड़ा बढ़ गया। वेल्डिंग करवाने से हाइट तो बढ़ गया, टाइमिंग चेन का साउंड तो हमारा रिमूव हो जाएगा। बट ये जुगाड़ आपको तब जाके करना है जब कोई भी ऑप्शन नहीं है, कस्टमर बोल रहा है अभी रिप्लेस नहीं करवाना है, नहीं तो सीधा टाइमिंग चेन रिप्लेस पे आप फोकस कीजिए। कस्टमर को बोले भाई टाइमिंग चेन रिप्लेस करवा लीजिए, जुगाड़ ज़्यादा समय तक नहीं चलेगा, बट जुगाड़ करके आपको 10-12 हज़ार 15 हज़ार 20 हज़ार चल सकता है। लेकिन इंजन आपका इंजन है के अंदर इंजन ऑयल कमना नहीं, जैसे ही कम रहा है इंजन ऑयल तुरंत रिप्लेस करवाइए। अभी देखिए वेल्डिंग करवाइए, अब इसका हाइट जो है बढ़ गया, इसके अंदर इतना गैपिंग आ रहा है। तो अब यहाँ से आपको क्या करना है, थोड़ा इसको एडजस्ट करके थोड़ा छोटा कर लेना है, यहाँ से एडजस्ट कर लेना है। यहाँ पे आप चाहे तो गैस की डाल सकते हैं, नहीं तो थोड़ा आपको बॉन्ड का यूज करना है ताकि ऑयल हमारा सीलन ना हो। एडजस्टर को यहाँ पे जिस तरह से ओपन किया उसी तरह से कर देता है फटाफट से सेटिंग। अब यहाँ से आपको एडजस्टर को थोड़ा ढीला कर देना ताकि टाइमिंग चेन हमारा टाइट हो जाएगी। एडजस्टर को हम एक राउंड थोड़ा ढीला करके इसको बाहर निकाल लिया, ऑटोमेटिक टाइमिंग चेन हमारा टाइट हो गया। अब चलिए बाइक को करते हैं स्टार्ट। टाइमिंग चेन का साउंड बिल्कुल रिमूव हो गया। अब यहाँ थोड़ा सोसों का साउंड आ रहा है, इसका बोल्ट यहाँ पर हम टाइट करेंगे, वो भी साउंड हमारा इंजन का झरझरी वाला जो है वो भी रिमूव हो गया। अब थोड़ा साउंड सुनना। अब आप देख लीजिए नॉर्मली तो हमारा बाइक का इंजन के अंदर जो टाइमिंग चेन का साउंड आ रहा था वो साउंड तो रिमूव हो गया। अगर आप लोगों के बाइक में थोड़ा बहुत टाइमिंग चेन का साउंड आ रहा है और मैकेनिक बोला रिप्लेस करवाने के लिए, तो उस टाइम ये जुगाड़ करके आप टाइमिंग चेन का साउंड जो है रिमूव कर सकते हैं। बट ये ज़्यादा दिन आपको चलेगा नहीं, तत्काल आपका साउंड बंद हो जाएगा। 15 से 20 हज़ार किलोमीटर तक आप ड्राइव कर सकते हैं। दोबारा से साउंड आएगा तो उस टाइम आपको टाइमिंग चेन यानी कि कैम्चर नया डालना पड़ेगा। अब चलिए थोड़ा आपको हम बाइक का किलोमीटर दिखा रहे हैं। देखिए बाइक ऑलमोस्ट अभी यहाँ पे 27,270 किलोमीटर चला हुआ है, और 27,000 किलोमीटर पे बाइक का ये हाल हो गया भाई कि इंजन धुआं देने लगा। बस कस्टमर का लापरवाही है। अभी देखिए इंजन स्टार्ट किया, टाइमिंग चेन का भी साउंड रिमूव है, इंजन के अंदर कोई भी नॉइज नहीं, बट 27,000 किलोमीटर पे इंजन जो है धुआं मार दिया। धुआं मारने का रीज़न है कि कस्टमर इसमें लापरवाही किया है कि बाइक को समय से इंजन ऑयल रिप्लेस नहीं करवाया, बाइक को अच्छा से मेंटेन नहीं किया। मैं अभी बता रहा हूँ कि भाई बाइक का इंजन ऑयल आपको ऑलमोस्ट 3 से 4 हज़ार किलोमीटर पर आपको रिप्लेस कर देना है। इंजन ऑयल के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। थोड़ा थोड़ा पैसा बचाने के चक्कर में एक समय ऐसा आएगा कि आपको मोटा रकम लेगा। अब इस बाइक का थोड़ा बहुत और भी वाइट स्मोक देगा तो उस टाइम ब्लॉक या तो रिप्लेस करवाए, नहीं तो ब्लॉक बोर होगा या फिर ब्लॉक रिप्लेस होगा, हेड का काम होगा, थ्रोटल बॉडी क्लीन होगा, टाइमिंग चेन नया डलेगा, क्लच प्लेट नया डलेगा, उसके बाद ही हमारा इंजन जो है नया वाला फील दे पाएगा। अब आप लोग फटाफट से कमेंट कीजिए कि आप लोग के बाइक में कितना किलोमीटर पर टाइमिंग चेन में प्रॉब्लम आया है। चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तब तक के लिए इतना ही, तो मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।